and welcome to my channel Shruti's Fun Blog. Recently we went on our very first trip to Thailand, जहाँ हम सबसे पहले बैंकॉक गए थे and we stayed there for 3 days. So in this video we are talking about where we stayed in Bangkok, what places we explored therein and the estimated budget required for visiting each place. So if you are planning your next trip to Bangkok, then stay tuned till the end of this video. ऑल्सो हम इस वीडियो में कुछ ऐसे मिस्टेक्स बताने वाले हैं जो हमने अपने ट्रिप के दौरान किया था. सो इफ यू आर अ फर्स्ट टाइम विजिटर, आप इस वीडियो को जरूर देखें. एयरपोर्ट पहुंचते ही आपको सबसे पहले इमिग्रेशन फॉर्म भरने के लिए काउंटर जाना होता है. डू नॉट फॉरगेट टू कैरी अ पेन. और फिर आप फॉर्म लेके वीजा ऑन अराइवल काउंटर के लिए जा सकते हैं. जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स इसके लिए चाहिए है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा. एंड डू नॉट फॉरगेट टू कैरी 2 passport size photographs, क्योंकि हमने नहीं लिया था एंड वी वे चार्ज्ड विद 200 baht पर पर्सन. फिर लगेज कलेक्ट करके वी वेंट ऑन गेटिंग अ थाई सिम. आई वुड सजेस्ट कि आप सिम में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि होटल्स में वाईफाई थ्रू आप व्हाट्सएप कॉल से घर पर बात कर सकते हो. आपको एयरपोर्ट में ही पब्लिक टैक्सी ट्रांसपोर्ट सिस्टम अवेलेबल मिलेगा, जिसमें आपको आपकी होटल्स लोकेशन डालनी है एंड आपको आपकी टैक्सी वहीं खड़ी मिल जाएगी. फिर बस यू आर रेडी टू गो. हमने बैंकॉक के लिए जो होटल बुक किया था वो था होटल मेट्रो पॉइंट, विच वॉज इन बैंक कापी. होटल वॉज गुड एंड इट वॉज फॉर बिलो ₹1000 पर डे. लेकिन आई वुड सजेस्ट कि आप सुखुम्बित लोकेशन में होटल बुक करें, क्योंकि वहाँ से ऑलमोस्ट सारे मेजर टूरिस्ट प्लेसेस के लिए मेट्रो कनेक्टिविटी है एंड ऑल्सो इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट हैपनिंग एरिया इन बैंकॉक. होटल में फ्रेश होके हम निकल पड़े सिटी एक्सप्लोर करने एंड आवर फर्स्ट डेस्टिनेशन वाज नाना प्लाजा. बेसिकली इट इज़ एन एंटरटेनमेंट कॉम्प्लेक्स एंड इज नोन फॉर इट्स लोकल शॉप्स, फूड पॉइंट्स एंड मॉल्स. When said about malls, we went to the Terminal 21, which has around 600 shops and a large food court in the basement with all kinds of mouth-watering Thai market-style food vendors. Lastly, we had our dinner at a very cool place with a great vibe. We had some delicious Thai food while enjoying too some great music. So it was our day 2. And the first place we opted to go for was the floating market, which is situated about 100 km southwest of Bangkok. The market had boat vendors and shops on the canal banks. The boat costed us 2000 baht, jisme hame market ke alawa do aur places dekhne ko mile the, which was one a sugar factory and two a temple. But the overall experience we had here is so good.
फिर हम कोकोनट शुगर फैक्ट्री गए, जो कि कॉम्प्लीमेंट्री मिलती है फ्लोटिंग मार्केट के टिकट में। यहाँ कोकोनट से नेचुरल शुगर एंड शुगर के वेरियस प्रोडक्ट्स मिलती है। Our next destination was the Wat Po, which is a Buddhist temple. This temple is on the first on the list of temples classed as the highest grade of the first class royal temple. The entry fee for the temple is 200 Thai baht per person and is a must visit place. The temple is huge, beautiful and so clean. But do carry a long skirt क्योंकि टेम्पल में शॉर्ट्स अलाउड नहीं है। The highlight of Wat Po is the gold reclining Buddha, which is one of the largest in the world. हमारा नेक्स्ट लोकेशन था एशियाटिक द रिवर फ्रंट, जो कि एक फेमस ओपन एयर मॉल है बैंकॉक में। इस प्लेस की मेन अट्रैक्शन है ये जायंट व्हील, विच इज अराउंड 200 फीट टॉल। Asiatic has 1500 shops and 40 restaurants which serves all kind of Thai cuisines. This place was so crowded yet it was so peaceful. We spent our maximum time here and it is my personal favorite. The markets here were totally lit and it had all kinds of products available, starting from home decor to cosmetics and whatnot. Also enjoy a cruise right here, which offers stunning views of the well-known continental hotels and buildings that are located along the river banks. Since Asiatic opens its doors at 5 p.m. and ceases operations at midnight, so one needs to plan properly as to how much time one needs to allocate for shopping, eating, and trying out various activities here. नेक्स्ट वी हेडेड टूवर्ड्स द चाइनाटाउन मार्केट एरिया, जो कि जानी जाती है अपनी ऑथेंटिक चाइनीज कल्चर एंड ट्रेडिशंस के लिए।
अगर आपको सी फूड पसंद है देन दिस इज द परफेक्ट प्लेस फॉर यू। हम यहाँ गए थे स्ट्रीट फूड एक्सप्लोर करने बट वी गॉट टू सी सो मच मोर। यहाँ आना टोटली वर्थ इट है क्योंकि थाईलैंड में चाइना की भी मिनी ट्रिप हो जाती है। नेक्स्ट डे वी टुक अ मेट्रो राइड टू द सियाम मॉल जो कि बिल्कुल मेट्रो स्टेशन के साइड में है। मॉल तो अच्छा था ही बट हम गए थे वहाँ सी लाइफ बैंकॉक ओशियन वर्ल्ड देखने जो कि मॉल के अंदर ही है। वहाँ आपको कॉम्बो टिकट्स मिलती है मैडम टुसोड्स वैक्स म्यूजियम एंड सी लाइफ का एंड दोनों ही सियाम मॉल के अंदर ही है। द टिकट्स फॉर बोथ वॉज 1290 थाई बात पर पर्सन। एक्वेरियम वॉज ह्यूज। यहाँ वीडियो में तो सारा दिखाना पॉसिबल ही नहीं है, बाकी आप ये वीडियो एंजॉय कीजिए बिकॉज आई हैव नो वर्ड्स टू डिस्क्राइब दिस। Thank you.
Then we went to the Lumbini Park, which is regarded as the first public park in Bangkok. यहाँ आपको ये ब्यूटीफुल लेक देखने को मिलती है, जहाँ विजिटर्स फ्री बोट राइड एंजॉय कर सकते हैं अंटिल 5:30 इन द इवनिंग. इट वॉज लवली टू सी लॉट ऑफ लोकल्स डूइंग देयर ग्रुप एक्सरसाइजेस एंड फिटनेस रूटीन्स हियर. लास्टली हमारी बैंकॉक ट्रिप की परफेक्ट एंड होती है जॉर्ज फेयर में, जिसे स्ट्रीट फूड की हब माना जाता है. दिस इज़ अ प्लेस विद अ वाइब एंड हेंस यहाँ इतने टूरिस्ट आते हैं कि आपको बैठने के लिए भी जगह नहीं मिलती. वी हैड ए ब्लास्ट हियर. This is one of the best night market with over 700 different stalls offering plenty of foods and drinks. So that was all about our Bangkok trip. Next we headed towards Pattaya, jiski vlog bahut hi jaldi aane wali hai. So please stay tuned guys and see you in my next vlog. Bye bye.